फ्रेंड्स, क्या आप भी ई रिक्शा के अंदर आने वाली सीटी जैसी आवाज़ से परेशान हो गए और समझ नहीं आ रहा है कि आवाज़ आ कहाँ से रही है? तो मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ कि मोटर के अंदर से हमारे आवाज़ वो आती है। ये देखिए, मोटर की शाफ्ट के अंदर ना छोटे छोटे कांटे बन चुके हैं। तो उसे हम क्या करेंगे? प्रॉब्लम कहाँ आती है कि आवाज़ हमें बिल्कुल भी हम शो नहीं कर पाते किसी भी तरीके से कि आवाज़ आ कहाँ से रही है। तो भाई इसके अंदर भी ना माइनर कांटे, ये देखिए छोटे छोटे कांटे बन चुके हैं, जिसकी वजह से गाड़ी स्पीड के बाद में इतनी तगड़ी आवाज़ निकालती है सीटी किसी। तो आप देख सकते हैं कि ये वाले पॉइंट ऊपर वाले पॉइंट को रगड़ के चलता है और ये वाला मोटर को। तो भाई अगर इसे भी चेंज कर देंगे तो बिल्कुल भी गाड़ी के अंदर मज़ा नहीं आएगा चलाने के अंदर। तो हमें करना क्या है, हमें मोटर की सबसे पहले शाफ्ट चेंज करनी है, फिर उसके बाद छोटा गियर और फिर उसके बाद में बड़ा गियर चेंज करना है। अगर बहुत से कह देते हैं कि भाई मोटर चेंज होगी, भाई मत बदलना, बहुत ज़्यादा कॉस्टली होती हैं ये सब चीज़ें बेवजह की। तो आप इस तरीके से आप ई रिक्शा के अंदर डिफरेंशियल के अंदर सीटी जैसी आवाज़ को ख़त्म कर देते हैं। तो ये आप मोटर की शाफ्ट, छोटा गियर और बड़ी गरारी, आप तीनों को चेंज कर देना, आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल रिक्शा मिस्त्री को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आप हमसे कमेंट में भी अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैं आपको उसी टॉपिक पर नेक्स्ट डे वीडियो ज़रूर बना कर दिखाऊँगा। थैंक यू गाइज़।